क्या हम 2 इंजेक्शन 2 कीले लेकर वेल्डिंग मशीन बना सकते हैं कुछ इस टाइप से, जिससे हम किसी भी चीज़ पर वेल्डिंग कर सकते हैं? चलिए आइए देखते हैं। तो मैं भी 2 इंजेक्शन 2 कीले ले लेता हूँ। अब इंजेक्शन को कुछ इस टाइप से काट लेते हैं, उसमें कीले डाल लेते हैं। और मैं जब तक ये कर रहा हूँ तो आईडी को लाइक और फॉलो कर लीजिए। और मैं इसमें वायरिंग करता हूँ, और ये वायरिंग कंप्लीट होने के बाद हम इसमें इंजेक्शन में भी सेल डालते होंगे और वायरिंग करते हैं। उसके बाद देखते हैं। हमारी वेल्डिंग मशीन नहीं बनी, बताओ क्यों नहीं बनी?